अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक ठाक हो दोस्तों? आज ये एक डॉनल्स का माइक्रोवेव ओवन आया है हमारे पास। देखते हैं इसको क्या प्रॉब्लम है। ऑन करके ये ऑन हुआ। चल तो रहा है। माइक्रो पे मैंने इसको ऑन किया। ये स्टॉप हो गया। बिल्कुल ठंडा है, कोई इसने वर्क नहीं किया। हम इसमें अपना पानी का गिलास रख के चेक करेंगे दोस्तों। अब इसमें पानी का एक कप रखते हैं। और टाइम लगाते हैं। अब देखते हैं। ये पानी बिल्कुल ठंडा ही है, ठीक है। अब इसको ओपन करते हैं, देखते हैं इसमें क्या फॉल्ट है। दोस्तों ये मैंने ओपन कर लिया। सबसे पहले तो हमने चेक करना कि इधर ऑन तो ये हो रहा है, ऑन हो रहा है, इसका मतलब इसका ये फ्यूज़ वगैरह सब कुछ ओके है, ठीक है। पहले चेक करना है कि इधर 220 वोल्ट आ रहे हैं। अगर 220 आ रहे हैं तो फिर ये पिछला हमारा जो पैनल है ये ओके है। अगर नहीं आ रहे तो फिर इसमें जो लेव लगी हुई हैं इनका भी फॉल्ट हो सकता है, ठीक है। लेकिन मैंने चेक कर ली है, वो इधर 220 आ रही। इससे आगे ये मैग्नेट गन है, ट्रांसफार्मर, ये फ्यूज़ माइक्रो फ्यूज़ है, और ये एक रेक्टिफायर है बड़ा, और उसके पीछे ये कैपेसिटर। शायद मैं अब कोशिश करता हूँ कि नज़र आ जाए कैपेसिटर लगा हुआ। अब इसमें या तो इसका ट्रांसफार्मर या मैग्नेट गन, कैपेसिटर, रेक्टिफायर, फ्यूज़ कोई भी खराब होगा। दोस्तों ये जो रेक्टिफायर है ना, ये मैंने ये निशान देखे, रेक्टिफायर का निशान है इस पर मैंने रखा है। लेकिन ये हाई वोल्टेज का होता है, ये इस पर चेक नहीं होता मीटर। कोई रीडिंग नहीं आ रही, ठीक है। अब इसका कैपेसिटी चेक कर लेते हैं, वो भी ओके है, ठीक है। अब इसका फ्यूज रहेगी, ये वाला फ्यूज। दोस्तों ये फ्यूज इसका ये फ्यूज इसका खराब है। हम बहुत इसका फ्यूज चेंज करते हैं।
ये पहला फ्यूज़ है, ये मैं नया फ्यूज़ दिखाने लगा। इसमें ये हाई वोल्टेज का होता है, इसमें ये स्प्रिंग बना था। ये फ्यूज़ हमारा ओके। मैच करना पड़ेगा। अब हम इसको ऑन करके चेक करते हैं। अब इसमें पानी रखते हैं। लग गया। मैंने दोस्तों टाइम थोड़ा ज़्यादा लगा दिया है, तो पानी मेरा ख्याल बहुत ज़्यादा गर्म हो गया क्योंकि भाप निकल गई। तुम देखते हैं, ये देखिए ठीक है दोस्तों, ये अब हमारा माइक्रो ओके वर्क कर रहा है। ठीक है, आपके सामने ये पानी गर्म भी होगी। मेहरबानी दोस्तों, शुक्रिया। अब नेक्स्ट वीडियो के साथ मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।